क्या आप मिठाई और डेयरी व्यवसाय में अधिक उत्पादन और कम लागत चाहते हैं? हम लाए हैं स्टीम बॉयलर, जो बनाएगा आपका काम और भी आसान। अब हलवाई और मिठाई बनाने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। गाजर का हलवा बनाना अब पहले से ज्यादा आसान और तेज। मावा और खोया बनाने के लिए अब लंबा इंतजार नहीं। जीजी स्टीम बॉयलर से पाएं तेज उत्पादन और हाई क्वालिटी प्रोडक्ट। कम लागत, ज्यादा मुनाफा, यही है जीजी स्टीम बॉयलर का वादा। अब अपने मिठाई और डेयरी व्यवसाय को नई ऊंचाइयों तक ले जाएं।